हेलो दिस इज यूनिमैन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वनियम। तो भाईजाग ट्रिप का ये 5वां वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, जो लोग नए हैं और जो लोग मेरा वीडियो देखते हैं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब कर दो प्लीज। और यूट्यूब का जो पहला माइलस्टोन है यानी कि 1000 सब्सक्राइबर, उसका मैं बहुत ही करीब हूँ और अगर आप लोगों का साथ रहा तो बहुत ही जल्द वो अचीव कर लूंगा। तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर दो, बच्चे के जान लोगे क्या। और चलिए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। तो इस जगह का सफर अभी खत्म करते हैं और हम लोग जाएंगे ऋषिकोंडा बीच। बहुत ही अच्छा जगह था, फैंटा प्लस फैंटास्टिक, जितना बोला जाए उतना कम है। और ये थोड़ा सा आपको हिल एरिया का फील देगा, सिक्किम दार्जिलिंग वगैरह जो जगह है उस टाइप का ये रोड है। ये मज़ा अगर आप बाइक में नहीं आओगे तो ये मज़ा आप नहीं उठा पाओगे, क्योंकि 4 व्हीलर में ये मज़ा मतलब उस तरह से नहीं आएगा। ये अभी एक्सीडेंट हुआ है शायद। ये टर्न था, टर्न में पता नहीं चला शायद, और जब ऊपर जा रहे थे तब ये नहीं हुआ था। था चेक पॉइंट। तो कैलाशगिरी के हिल टॉप पे जाने के लिए यहाँ पर आपको बुक करना पड़ता है, एंट्री फी देना पड़ता है, एक बाइक का 20 रुपये। और यहाँ से राइट साइड लेना। पूरा शहर मुझे बहुत पसंद आया, रोड बहुत ही डेकोरेटेड है, शहर को पूरा सज धज के बनाया गया है। और इसीलिए भाईजाग का इतना पॉपुलैरिटी, सभी लोग आना चाहते हैं भाईजाग। अगर कोई समंदर और पहाड़ का मिक्स कॉम्बिनेशन है तो वो है भाईजाग। एक साथ आपको पहाड़ और समंदर मिलेगा, आप दोनों का मज़ा उठा सकते हैं, ले सकते हैं। यह है बीच रोड टुवर्ड्स ऋषिकोंडा। ये बीच रोड है ऋषिकोंडा जाने के लिए। खेरा समझ लो, घुरे चल। तो ये लोग बोल रहे थे अभी थोड़ा सा फोटो खींच ले यहाँ पर, क्योंकि व्यू बहुत अच्छा था। तो मैंने कहा पहले मेन स्पॉट पे पहुँचते हैं
और वापस आने के टाइम वो सब करेंगे। বাংলায় যদি বলি জাস্ট কোনো কথা হবে না। রাস্তাঘাট আমার এত ভালো লেগেছে কি বলবো। Just awesome. কাটা করছিস তো কত রে 10 টাকা করে 10 40 40 तो यहाँ पार्किंग चार्जेस है 40 रुपीज। थैंक यू। वही तो सामने तो यहाँ पार्किंग फीस है 10 रुपीज यहाँ पे ऋषिकोंडा बीच पे। जस्ट ऑसम। टन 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 टन। तो हम लोग पहुंच गए ऋषिकोंडा बीच और अभी बीच पे उतरेंगे। अरे पब्लिक से बात कर रहे हैं भाई। अरे चल चल चल। अगर ये बीच में बाइक दौड़ा सकते ना तो बहुत क्या होता, बहुत मजा आता। अगर बीच पे पॉसिबल होता बहुत मजा आता। तो चलिए बीच पे चलते हैं। What a place man, what a place। तो हम लोग अभी नहाएंगे ऋषिकोंडा बीच में। Solid, solid। What a place man, what a place। I need you to stay right there. I'm coming right away.
हमारा नहाना अभी कंप्लीट हो गया और ड्रेस वेस चेंज करके अभी होटल जाएंगे वापस। तो समुद्र के नमकीन पानी में आंखें बहुत जल रही है। तो बहुत मस्ती किया हम लोगों ने समंदर में नहा के, भूख भी लग रहा है और खाना खा के थोड़ा रेस्ट लेके और एक जगह जाएंगे। मुझे जितना पता था मैं समझता था आर के बीच मतलब एक ही बीच है भाईजाग में, और लेकिन ऋषिकोंडा बीच और आर के बीच अलग है ये पता नहीं था। यहाँ आने से कुछ दिन ही पहले मुझे पता चला कि ऋषिकोंडा और रामकृष्ण बीच अलग है, क्योंकि ऋषिकोंडा स्पेलिंग में भी आर के है और रामकृष्ण बीच में भी आर के है। तो मैं पहले समझता था कि ऋषिकोंडा बीच को ही शायद आर के बीच कहा जाता है और वो एक ही है, ऐसा समझता था।